डियर बेटी, आज ये लंबी खत तुम्हारी जिंदगी के लंबे सफर के लिए। तुमसे आज बहुत सारी बातें करनी है। तुम्हारी उम्र की अपनी भी कुछ बातें तुम्हें सुनानी है। तुम्हें हमेशा लगता होगा ना, तुम्हारी माँ तुम्हारे घाव पर कभी मरहम नहीं लगाती, बस तुम्हारे हाथ पर मरहम थमा देती है और कहती है चोट अपनी वजह से लगी है तो मरहम भी खुद लगाना सीखो। पर इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारी माँ तुमसे प्यार नहीं करती। तुम्हें मरहम थमाकर दूर से देखती जरूर थी कि तुम लगा पाई हो या नहीं। और आज तुम 20 साल की हो गई हो और अपने घाव पर बखूबी मरहम लगाना जानती हो। पर जब मैं 20 की थी, तुमसे बहुत अलग थी। चोट लगने के बारे में सोचते ही डर जाती थी, पर इस डर का कभी कोई फायदा भी तो नहीं हुआ। मैं डरती गई और चोट भी लगती ही गई। मैं बस 25 की थी जब तुम्हारे आने की खबर मिली। अपनी पढ़ाई खत्म की पर अपने चोट पर मरहम नहीं लगा पाई थी। पर तुम मेरी हिम्मत बनी और तुम्हें भी मैंने अकेले ही बड़ा करने के बारे में ठान लिया, क्योंकि तब तक तुम्हारे पापा ने मेरा साथ छोड़ किसी और का हाथ थाम लिया था। उन दिनों मैं बहुत कमजोर थी, तो उनके लिए भी आसान था मुझे यूं ही तोड़ देना। दोस्ती, प्यार, इनके बहुत मायने होते हैं जिंदगी में, पर तभी जब सामने वाला आपके मायनों को समझे। उन दिनों मुझे लोगों की परख नहीं थी और मैं तुम्हारे पापा को भी नहीं पहचान पाई और ना ही अपनी दोस्त को। मेरी जिंदगी के 2 अनमोल लोगों ने मेरे आत्मा का कत्ल कर अपनी जिंदगी बसाई। तुम्हें याद है ना, एक बार बचपन में तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड त्रिशा ने तुम्हें धक्का दिया था और तुम्हें चोट लगी थी। बहुत रोई थी तुम उस दिन, और 2 दिन बाद फिर से उसके साथ खेलने भी चली गई थी, क्योंकि त्रिशा को भी तो अंदाजा नहीं था कि तुम्हें इतनी ज्यादा चोट लगेगी। लेकिन उस चोट की निशानी तुम्हारे दाहिने पैर पर अब भी है। हालांकि वो बस दाग है, अब दर्द नहीं, क्योंकि समय के साथ चोट बस दाग बन के रह जाता है। उसको आप जितना भी छुएं, वहां फिर से कभी दर्द नहीं होता है। लेकिन याद रखना बेटा, हर बार कोई ना समझ नहीं होगा और हर बार चोट भी ऐसी नहीं लगेगी कि 2 दिन में ही आप भुला पाओ, क्योंकि अपनों के दिए घाव उम्र भर के लिए रह जाते हैं। दर्द ना हो भले ही, पर दाग तो रह ही जाता है। तुम जब पहली बार चुपके से साइकिल चलाने गई थी और तुम्हारे घुटने छिल गए थे, बहुत चोट आई थी तुम्हें उस दिन भी, और तुम्हें लगा होगा कि तुम्हारी माँ को पता नहीं चला, क्योंकि उस दिन भी तो तुम्हारी माँ ने तुम्हारे चोट पर मरहम नहीं लगाया। क्योंकि मुझे पता है बेटा, जिंदगी में तुम ऐसे बहुत से काम मुझे बिना बोले ही करने वाली हो, और चोट लगने पर मुझसे छुपाने भी वाली हो, अकेले में रोने भी वाली हो, और तब भी तुम्हें मरहम देने वाला शायद कोई नहीं होगा। और अपने घाव का इलाज तुम्हें खुद ही करना होगा, खुद ही अपना वैद्य बनना होगा। और मैंने इसीलिए तुम्हें कभी कमजोर बनने की इजाजत नहीं दी। और मुझे खुशी है कि तुमने कई बार चोट लगने के बावजूद भी साइकिल चलाना नहीं छोड़ा। बहुत जिद्दी हो तुम, आखिर में तुमने सीख ही लिया। और आगे जिंदगी में ऐसे कई काम तुम करोगी, गिर जाओगी, थक जाओगी और लगेगा कि बस अब और नहीं होता। लेकिन याद रखना बेटा, अंत ही आरंभ होता है। कुछ फैसले गलत होंगे तुम्हारे, पर सही चीजें सिखा कर जाएंगे तुम्हें। मैंने भी जिंदगी में बहुत से गलत फैसले लिए, पर जो सही फैसला लिया अंत में, वो तुम हो। जिंदगी बहुत उलझनों और कठिनाइयों से भरी है। यहाँ अपने बहुत कम मिलेंगे तुम्हें। जो रहना चाहे उन्हें तहे दिल से अपनाना, और जो ना रहे उन्हें जाने देना। पर हाँ, चोट हर पड़ाव में लगेगी, क्योंकि जिंदगी तो रुकती ही नहीं। पर अपने घाव पर मरहम भी खुद ही लगानी होगी। मैंने भी वही किया। घाव से भरी थी मैं, और चोट भी अपनों ने ही दिया था। और मरहम बनी तुम। यहाँ 2 दिन के मेहमान मिलेंगे बहुत, पर तुम ही सिर्फ तुम्हारी अपनी रहोगी। इसलिए खुद की ढाल खुद बनना, किसी पर कभी निर्भर मत होना। हम सफर भी चुनना, प्यार भी करना, इकरार भी करना, और दिल कभी किसी का ना तोड़ना।
लेकिन टूट जाए दिल अगर तुम्हारा कभी, तो दिल से कहना धड़कना मत छोड़ना। और छूट जाए जब सब कुछ, तब भी अपने आत्मबल और आत्मसम्मान को मत खोना। और तुम्हें कभी लगे कि कोई ले रहा है जगह तुम्हारी, तो याद रखना तुमसे बेहतर, तुमसे कम मिलेंगे बहुत, पर तुम सिर्फ तुम हो। जगह बनाती हो, लेती नहीं, इसलिए तुम्हारी जगह लेना भी मुमकिन नहीं। जन्मदिन मुबारक हो बेटा। और हाँ, बस आज ही नहीं, हर दिन को सेलिब्रेट करना, चाहे कुछ भी क्यों ना हो। तुम्हारी माँ।